हाय गाइस, जय जगन्नाथ। वेलकम ऑल ऑफ यू ऑन माय चैनल। आई होप समस्त भले थे। सेकेंड पिकनिक हूँ मोर आठगड़ देवझर। चला बुझी आस। चल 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 गाड़ी स्टार्ट कर। चल चप्पल छूट गया। हम फर्स्ट स्टार्ट हम फर्स्ट गाड़ी चला त्रिशूलिया पाखे आम टिफिन करदे। एवं त्रिशूलिया टिफिन चलती। टिफिन सरले पुणी देवझर स्टार्टिंग। अंत सही कौन तुम एवं आसी आम देवझर रे पहुंची गलु। रोसई फोसई देखा जगह एवं आमर सब रोसई चल योजना। फास्ट कौन हम झरणा देखा जा। देवझर अच्छा नहीं
আমাদের এই প্রথম ভিডিও এটা ভিডিও না এটা ভিডিও এটা ভিডিও না আমি সাথে বনা ভিডিও এটা রেডি আপলোড না করতে अभी मजा आएगा ना।
भाई मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना। ବୁଲାବୁଲି ସଇଲା। ଭାଇ